الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين أبي القاسم محمد السلام على اهل بيته الاطيبين الاقرين المعصومين المنتجبين الذين عاقب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولانة الدائمة الباقية على اعدائهم اعداء الله اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخيرا أملا صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله پچھلے سال ان دنوں میں چونکہ کووڈ کا شباب تھا تو آن لائن بہت ساری مجلسیں ہو رہی تھی تو یہ دوسرا عشرہ ہم آن لائن پڑھ رہے تھے تین جگہوں کے لیے ایک ساتھ لکھنؤ میں پڑھ رہے تھے چنئی کے لیے کینیڈا کے لیے تو وہ جو کینیڈا میں مجلس کو مجلس شروع کرنے سے پہلے جو سورہ فاتحہ پڑھاتے تھے البتہ اس سال بھی مجھے اس وقت وہیں پہ ہونا تھا یعنی آف لائن ہونا تھا لیکن ویزے کی پرابلم ہوئی تو بہرحال آپ کی خدمت میں مزائم ہوئے تو جو سورہ فاتحہ پڑھاتے تھے تو ایک چیز میں نے اس کو سیکھی کہ وہ سورہ فاتحہ پڑھانے میں جن کی سالِ ثواب کی مجلس تھی منتظرین ان سب کے ساتھ ساتھ تمام شرکت کرنے والوں کے بھی مرحومین کو شامل کر دیتے تھے تو یہ اچھی بات تھی مجھے اچھا لگا اور یہ اس لیے بھی اچھا لگا کہ بہرحال اگر ہم اپنے دل کو وسیع کریں تو اللہ اپنی رحمت کو بھی وسیع کر دیتا ہے اس کی رحمت میں تو کمی بھی نہیں بہرحال لو جو لوگ شرکت کرتے ہیں اگر اپنے سورہ فاتحہ میں ہم ان کے بھی مرحومین کو شامل کیا کریں تو اس میں کوئی اللہ کی رحمت میں کمی نہیں آتی بلکہ اور اضافہ ہوتا رہتا ہے دعاؤں میں بھی ہم کو یہ سلیقہ سکھایا گیا ہے مثلا آپ اتنی ساری دعائیں پڑھتے ہیں اللہم یا اللہم اغفر کل عریان اللہم اشف کل جائح اللہم کل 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 یعنی سب کو اے میرے اللہ سب کو یہ کر دے سب کو بات کر دے سب کو رزق دے سب کو یہ بہت ہی خوبصورت ہے اور اسلام کی تعلیمات کا بہت ہی حسین پہلو ہے کہ انسان زیادہ بڑی تعداد کو اپنی دعاؤں میں شامل کرے اور جب زیادہ بڑی تعداد کو سورہ فاتحہ میں دعاؤں میں سب میں شامل کرتا ہے تو اللہ کی رحمت بھی اسی طرح سے اور وسیع سے وسیع تر ہوتی ہے۔ اچھا دوسرا ایک نقطہ یہ ہے گفتگو شروع کرنے سے پہلے وہ یہ ہے کہ اشعار میں کبھی کبھی ہم جو ہے اس ادب کی رعایت نہیں کر پاتے۔ اچھا اشعار ہے بھی ادب کا حصہ نا، جب اردو ادب پڑھایا جاتا ہے تو اردو ادب میں اشعار ہیں یا ہر لٹریچر میں، لٹریچر کو کہتے ہیں ادب، ادبیات کہتے ہیں ادبیات، ادبیات میں اشعار بھی ہیں اور ادبیات کے نام پہ اگرچہ بہت سی بے ادبیاں ہوتی ہیں لیکن ایک مسئلہ جو ہے وہ ادبیات کے نام پہ اشعار ہیں اور اشعار میں بھی بہت ساری بے ادبی ہو جاتی ہے۔ چلو ہر جگہ بے ادبی ہو وہ بھی اچھا نہیں ہے لیکن کم سے کم اللہ کے مسئلے میں جب خدائی بات ہو، جب اللہ کی بات ہو، جب توحید کی بات ہو تو ہم اللہ پہ احسان نہیں رکھ سکتے کہ حسین ابن علی نے قربانی کر کے اللہ پہ احسان کر دیا، یہ اللہ کا لطف ہے کہ حسین ابن علی کو ایسا بنا دیا کہ ایسی عظیم قربانی میں شامل۔ یہ تھوڑا سا باریکیوں کی رعایت ضروری ہے اور اگر ادب سیکھنا ہے
تو اگرچہ بہت سے اشعار میں مرزا غالب بہت زیادہ ادب نہیں پیش کرتے تھے، لیکن جب حسین ابن علی کا مسئلہ آیا اور شعر کہا تو بڑے ادب سے یہ شعر کہا کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہو. یہ بہت ہی ادب ہے کہ ساری قربانیاں دینے کے بعد بھی یہ غزل کا شعر ہے، لیکن غزل کے شعر بھی یہ شعر رکھا ہے، یہ نہیں بتایا کس کی زبان سے ہے، لیکن فوراً سننے کے بعد انسان کو معلوم ہو جاتا ہے کہ گویا ایک شاعر امام حسین کی زبان سے یہ کہہ رہا ہے کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہو. تو یہ ادب کی رعایت ہمیں اپنی پوری زندگی میں بھی کرنا چاہیے اور اشعار میں بھی کرنا چاہیے، ممبروں میں بھی ادب کی رعایت کرنا چاہیے، اور ہر لحاظ سے گفتگو میں خاص کر جب انسان گفتگو کرے تو ادب کی رعایت کرے. ہماری گفتگو کا جو موضوع تھا، ہماری تھوڑا سا ہم بے ادب ہو رہے ہیں کہ اپنے شاعروں کو پڑھنے کا موقع نہیں دے رہے ہیں، لیکن کل میں نے وجہ بتا دی ہے کہ وہ آپ کے لیے بھی اچھا نہیں، بہت زیادہ دیر رات تک جگنا اور خاص کر نوجوانوں کے لیے اچھا نہیں ہے. تو بہت اچھا کر دیا ہے ناظم صاحب نے کہ وہ نوبت لگائے ہوئے ہیں کہ ہر مجلس میں دو تین شاعر کو، آج کہہ رہے تھے کہ چند شاعروں کو اور بھی نپٹا، ہمیں جتنے بھی نپٹانا ہو نپٹا لو، لیکن ٹائم پہ ہماری مجلس شروع ہو جانا چاہیے. یعنی اگر 9:20 میں ہو رہی ہے تو اس ٹائم مجھے ممبر مل جانا چاہیے، اور زحمت کی اور اس طرح سے اپنے کام کو جو سمیٹ دیا. تو اب میں کوشش کروں گی میں بھی اپنے وقت میں اپنی گفتگو کو سمیٹ سکوں. گفتگو تھی تحریک زینبی کے اثرات. آیت جو ہم نے پڑھی تھی آپ کے سامنے، اس میں صرف ایک لفظ سے استفادہ کرنا تھا، وہ ہے باقیات صالحات. یعنی کوئی چیز باقی ہو اور صرف باقی نہ ہو بلکہ وہ صالح بھی ہو، اور اتنی صالح ہو. اب وہ صالح ہونا، اس کا صالح ہونا اس کے دائرے کے اعتبار سے، اس کے اثرات کا دائرہ کتنا وسیع ہے. جس عمل کا اثر جتنا وسیع ہوگا اس کی صلاحیت بھی اتنی زیادہ ہو جائے گی، ہے نا. اگر ہم نے ایک تقریر کی، ایک دل پہ اثر ہوا تو ایک اثر یہ ہے، لیکن اگر وہ 10 دلوں پہ اثر ہوا تو اثرات بڑھ گئے، اثرات کا دائرہ بڑھ گیا. البتہ اثرات میں یہ ضرور توجہ رکھنا چاہیے کہ اثر کا لائق انسان ہو جو اثر کو قبول کر سکے. ابھی ہمارے عام طور سے مجلسوں وغیرہ میں زیادہ تر توجہ ہوتی ہے بھیڑ پر، اثر پہ نہیں ہوتی. کتنا بڑا مجمع ہے لیکن یہ نہیں دیکھا جاتا کہ اثر کتنا ہو رہا ہے. اصل مسئلہ یہ ہے اثر کتنا ہو رہا ہے. رسول اللہ نے امیر المومنین سے یہ جملہ ہی میں نے شاید نقل کیا، امیر المومنین سے یہ فرمایا کہ اگر ایک انسان، جب یمن جا رہے تھے تبلیغ کرنے کے لیے، اگر ایک انسان تمہارے ذریعے سے ہدایت پا جاتا ہے تو وہ سب سے زیادہ ہے جہاں پر سورج کی روشنی ہوتی ہے. اور اگر ہم 10 دن تک تقریر کرتے رہ جائیں اور کچھ خاص اثر نہ ہو اور 10 دن بعد پھر وہی معاملہ ہو، تو اثرات سے اندازہ ہوتا ہے کہ عمل کیسا تھا. اور آج تاریخ، پوری تاریخ کا مطالعہ کر کے کربلا کے اثرات سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کربلا کا عمل کیا تھا، اور کربلا کے اثرات سے ہم یہ بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جناب زینب سلام اللہ علیہا کی تحریک کا اثر کیا تھا، ہے نا. آج ہم تھوڑا سا گفتگو کرنا چاہتے ہیں اپنے وقت میں وہ لفظ تحریک پر. ابھی اور باقی ہے، کل آخری مجلس ہوگی، انشاءاللہ خلاصہ بھی ہو جائے اور ہم اپنی اہم باتیں آپ کی خدمت میں عرض کر سکیں. تحریک، لفظ تحریک. تحریک کا لفظ حرکت سے بنا ہوا ہے. بہت ہی آسان لفظوں میں چند باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. حرکت، یہ ہمارے بچے جو جوان بچے بھی سمجھے، حرکت یعنی موومنٹ، یعنی جہاں پر ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچا جائے. تو ایک حرکت ہوتی ہے وہ جسمانی حرکت ہوتی ہے. جسمانی حرکت جو ہے وہ مکان میں عام طور سے ہوا کرتی ہے، یعنی جسم ایک مکان سے دوسرے مکان پہنچ جائے.
जैसे मिसाल आप यहाँ से बेंगलोर चले गए, मुझे भी आप यहाँ से बेंगलोर ले गए, बेंगलोर से वापस ले भी आए, तो एक ये जिस्मानी हरकत थी, गाड़ी ने हरकत की, गाड़ी के साथ साथ हमने भी हरकत की और आप में से भी कई सारे लोगों ने हरकत की होगी। हरकत करके गए और वापस चले आए, लेकिन ये जिस्मानी हरकत ये भी अगर बड़े मकसद के लिए है तो ये भी मोहतरम है, उसका एहतराम उसके मकसद से तय होता है कि कितने अहम मकसद के लिए। शरई मसला ये आप सब जानते होंगे कि अगर कोई हराम का सफर करे मकसद उसका क्या हो, कि सफर करने जा रहे हराम के लिए, तो हत्ता वो अगर हद तरफ़ पार करके और वो नसाब भी पार कर ले जाए तब भी उसको पूरी नमाज पढ़नी पड़ेगी, उसका रोजा भी कसर नहीं होगा, क्योंकि मकसद बातिल था, हराम के लिए गया था, ये बातिल हरकत थी। इस हरकत की कोई वैल्यू नहीं है उसको इतना एहतराम दिया जाए कि भाई तुम थके हुए हो थोड़ा नमाज कम पढ़ लो, तुम सफर करके आए हो सफर में हो रोजा छोड़ दो बाद में रख लेना। ये तो जिस्मानी हरकत उस वक्त मोहतरम है जब किसी मोहतरम अमल के लिए, कोई कोशिश करने जाए, कोई पैसा कमाने जाए, कोई रिस्क के लिए जाए, कोई और बड़े काम करने के लिए जाए, तो इस हरकत को एक मोहतरम हरकत करते हैं। और मोहतरम हरकत हत्ता अल्लाह की निगाह में मोहतरम है कि इस हरकत कहता है कि तुम मेहनत कर रहे हो, तुम कोशिश कर रहे हो, तुम सफर कर रहे हो, तो चलो नमाज कम कर दो, थोड़ा चार रकत की दो ही रकत कर दो, मुस्तहब नमाज तो पढ़ो ही नहीं, यानी दिन वाली जो रात में बहरहाल इंसान हरकत करके कहीं पहुंचता है तो रात में बहरहाल आराम करता है तो पढ़ सकता है और पढ़ना भी चाहिए, लेकिन दिन की मुस्तहब नमाज पढ़ना ही नहीं है, अगर पढ़ा तो गलत किया, यानी जोहर की आठ रकत नाफिला है, असर की आठ रकत नाफिला है, जो सफर में पढ़ना ही नहीं है। ये उस मुसाफिर के एहतराम में है कि तुम किसी अच्छे मकसद के लिए निकले हो तो छोड़ो, मुस्तहब रहने दो, वाजिब में भी तुम आधा कर लो, कमी कर दो, रोजा भी है तो रोजा छोड़ दो, है ना। ये हुई जिस्मानी हरकत की बात। जिस्मानी हरकत अगर इंसान इसलिए करे कि एक ऐसी जगह पर है जहां उसका दीन खतरे में है, उसका ईमान खतरे में है, उसकी नस्लें खतरे में है, तो वहां से हिजरत कर जाए ताकि अपने दीन को बचाए, अपने ईमान को बचाए, अपने बच्चों को बचाए। ये अच्छी हरकत है, ये हसीन हरकत है, अहम है। बहुत सारे लोग पैसे के लिए हरकत करते हैं और दीन को खो देते हैं। मसलन एक ऐसी सरजमीन से जहां पे दीन भी बचा हो, ईमान भी बचा हो, शरफ भी बचा हुआ हो, सब कुछ बचा हुआ हो, लेकिन पैसा थोड़ा कम हो। अलबत्ता अगर वहीं पर मेहनत करते तो पैसा भी हो जाता, लेकिन पैसे के लिए सारी हरकत कर जाए। अलबत्ता मैं हरकत करने से मना नहीं कर रहा हूं, अगर कोई जाए सफर करे हिजरत करे तो मालूम हो कि अगर दीन का खतरा है, शरफ का खतरा है, ईमान का खतरा है, नस्लों का खतरा है, तो उसकी फिर ज्यादा परवाह करे, और जब ये लगने लगे कि अब खतरे में है तो फिर वापस आ जाए, एक दूसरी हिजरत कर ले, एक हिजरत पैसे के लिए की थी, अब दूसरी हिजरत ईमान के लिए कर जाए। हो सकता है या नहीं हो सकता? हो सकता है। बास अब मैं जगह का नाम नहीं बताता, आप खुद ही सोच लीजिएगा, बास जगहों पर जवान लोग एक मुल्क से दूसरे मुल्क में सफर इसलिए करते हैं कि जाकर कुछ गुनाह के मनाजिर देख के चले आए हैं, और साथ में अगर कुछ पैसा भी हो जाए तो चलो वो भी ठीक है ना। उनको इस पे लालच दी जाती है, फिर वो ऐसे बिजनेस थे कुछ जमाने पहले थे, सोना लेके आओ, ये करके जाओ, वो करके जाओ, अभी शायद खत्म हो गया है। तो रिस्क के लिए हरकत करना और हिजरत करना और सफर करना ये निहायत ही मोहतरम है। रवायात है, तुलानी है, बहस है, ये पूरी लंबी बहस है, लेकिन ये हरकतें बहरहाल चूंकि जिस्म महदूद है तो जिस्म के लिए की जाने वाली हरकत भी महदूद हुआ करती है, लेकिन अगर किसी बड़े मकसद के लिए हरकत की जाए और सिर्फ हरकत ना की जाए बल्कि दूसरों को भी हरकत में डाल दिया जाए, अगर सिर्फ हरकत की जाए तो ये उसे उसका इनकलाब और उसकी हरकत कहते हैं, लेकिन अगर दूसरों पर भी हरकत का असर पड़ जाए तो उसको तहरीक कहते हैं, यानी लोगों को हरकत में ले आ।
लोगों को मुतहरिक कर देना, मुंजमिद लोगों को हरकत में ले आना, ठहरे हुए लोगों को हरकत में ले आना, जिस्मानी तौर पर हरकत में ले आए ना ले आए ना ले आए, मुंजमिद जहन को हरकत में ले आना, मुंजमिद फिक्र को हरकत में ले आना, ठहरी हुई सोच को हरकत में ले आना, ठहरे हुए माशरों को हरकत में ले आना। वो माशरा जो ठहर गया हो कि नहीं हम तो बड़े अच्छे लोग हो गए हैं, नहीं अभी और भी अच्छाइयां हैं, है ना। किसी जगह पे जाके किसी माशरे को ठहरना नहीं है, क्योंकि वो सफर जारी रहता है। मैं इंसाफ के साथ एक मतलब आपके सामने बयान कर दूं। आज मेरे पास एक क्लिप आई गुजरात से, आपका इस वो आई आए हो तो आई हो, यहां बयान करने की क्या जरूरत है, लेकिन वो क्लिप चूंकि आपके बारे में थी इसलिए बयान कर दे रहा हूं। बयान करूं, अगर आप कोई जिम्मेदार लोग सुनना चाहेंगे तो मैं सुना भी दूंगा। कहा कि मैंने अलीपुर का नाम तो बहुत ज्यादा सुना है कि वहां इतना अच्छा निजाम है, जुमा इमाम जुमा अंजुमन सब मिलकर फैसले करते हैं, पुलिस की कोई दखालत नहीं होती, कोई कोर्ट नहीं जाता। ये सब सुन के तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता था, लेकिन इस साल मैंने मजलिसें वगैरह सुनी, वहां के प्रोग्राम देखे तो लगता नहीं है, कंट्राडिक्शन लगता है। अब ये थोड़ी सी बात जो है जिम्मेदाराना बात हो रही है। मसलन एक तरफ से इतनी संजीदगी हो कि सब कुछ मुनज्जम चल रहा हो, फैसले हो रहे हो, मसाइल हल हो रहे हो, और दूसरी तरफ से जब आम प्रोग्राम की हालत देखी जाए तो उसमें जर्रा बराबर भी संजीदगी ना हो, तो बाहर का आदमी तो देख के हैरत में पड़ जाता है कि ये कंट्राडिक्शन कैसा है, ये कैसी अजीबोगरीब बातें हो रही। तो जिन लोगों ने निजाम बनाया है, अल्लाह उनकी तौफीकात में इजाफा करे, अल्लाह उनकी जहमतों को कबूल करे। और अगर मजलिसों में जरा भी संजीदगी नहीं आ पा रही है तो ये एक दूसरा पैगाम है कि अल्लाह और भी लोगों को तौफीक दे, है ना। चूंकि अगर ये मरहला तय नहीं होगा तो शायद 5-10 सालों के बाद फिर आपके हाथ से बहुत सारी चीजें निकल भी जाए, बहुत देर नहीं लगेगी। मैं अभी पहले मुतवज्जे कर दे रहा हूं ताकि जिम्मेदार लोग जल्दी मुतवज्जे हो जाए तो अच्छा है। मैंने कल भी अर्ज कर दिया कि भाई मैं जिसके सामने रहता हूं उसकी तारीफ नहीं करता हूं, तारीफ में ये और बयान कर दूंगा, सामने है तो सामने के मसाइल बयान किया जाए। तो खुदा न खास्ता अगर हम अपने प्रोग्राम्स को संजीदा नहीं कर सके और सिर्फ इस फिक्र में रहे कि कुछ नादान लोगों को मजा आ जाए, चाहे पढ़े लिखे लोग को तकलीफी क्यों ना हो, ये एक है मसला है, ये कुछ नादान लोगों को भी मजा आ जाए, चाहे संजीदा लोग जो है वो बेजारी क्यों ना, उनको घुटनी क्यों ना हो रही, उनके दिल में घुटनी क्यों ना हो रही हो। एक हमारे बहुत ही बुजुर्ग आलिम गुजरे हैं जिन्होंने नहजुल बलागा की सबसे बड़ी शर्ह लिखी, अभी तक पूरे नहजुल बलागा के नहीं हो पाई थी, उनकी रहलत हो गई, खुदा रहमत फरमाए, अल्लामा तकी जाफरी उस्तादों के उस्ताद थे। तो वो कहते थे कि देखो तकरीर और मजलिस ऐसी पढ़ो कि पढ़े लिखे लोगों को मजा आए और जो लोग पढ़े लिखे नहीं है उनको भी समझ में आ जाए, ऐसा ना हो उनको समझ ही में ना है, नहीं उनको समझ में आ जाए ताकि उनको भी कुछ मिल जाए, लेकिन पढ़े लिखे लोगों को मजा आए, तो ये मेयार की बुलंदी होती है, इससे माशरा बुलंद होना शुरू होता है। ये भी माशरे की हरकत है कि माशरा बुलंदी की तरफ जा रहा है। लेकिन अगर उसके बरक्स हो तो उसके बरक्स क्या होता है मालूम है, कि कुछ नादान किस्म को मजा आ जाए और पढ़े लिखे लोगों को कर्म हो रहा हो, हत्ता बाद लोग छोड़ के भी बैठ जाएंगे, भाई छोड़ो अभी तो नहीं सुन सकते। जैसे हमारी मजलिस में कुछ लोग छोड़ के बैठ जाते हैं कि भाई नहीं सुन सकते, इतनी संजीदा बातें सुनी नहीं जाती, है ना। तो मसला नहीं है, इसमें कोई मसला नहीं है, क्योंकि भीड़ लेकर चलने से कोई भी तहरीक आगे नहीं बढ़ती। अगर सिर्फ एक मकसद बना ले कि जब इमाम जमान का जहूर होगा तो हमारे मुल्क से भी 313 सिपह सालारों में से 2-4 सिपह सालार हमारे मुल्क से भी हो जाए और हजारों लाखों की फौज में से
कुछ फौज हमारी भी हो जाए तो वो तीन चार ही बहुत काफी है, समझ रहे हैं, ये बहुत ही अहम है। वो तीन चार बड़ी फौजों पर भी भारी हो जाया करते हैं। कासिम सुलेमानी एक हो तो कई मुल्कों पे भारी हो जाया करता है। ये तो जिंदा सबूत है। मालिक अश्तर एक हो तो 1,10,000 के लश्कर पे भारी पड़ जाता है। सिर्फ अकेले अपनी जंग से नहीं, यानी इतना कामिल थे, इतना परफेक्ट थे, इतना अच्छा मैनेजमेंट था, इतना अच्छा पूरे लश्कर को संभालते थे, सिर्फ लश्कर के सिपह सालार। अबुल फजल अब्बास एक हो तो इतना बड़ा लश्कर सामने खड़ा होकर एक अली के लाड़ से डरता है, खौफजदा होता है, तो वो तादाद का कम होना कभी तादाद का ज्यादा होना नुकसानदेह हो जाता है और कभी तादाद का कम होना ताकत बन जाता है। अगर इसका नमूना पढ़ना है तो जाके कुरान में पढ़े। मैं अगर वाकया बयान करूंगा तो थोड़ा बात लंबी हो जाएगी, लेकिन इशारा सिर्फ कर देता हूं कि नबी ने फिर सिपह सालार ने मंजिल मंजिल पर तादाद को कम किया। सूरह बकरा, और यह वाकया तकरीबन 1.5 सफ़े में बयान किया गया है कि ऐसा काम किया, ऐसा फैसला किया, ऐसे इंसान को सिपह सालार बनाया और सिपह सालार भी आगे बढ़ा तो ऐसे इम्तिहान में डाल दिया कि जो कमजोर लोग हैं वो मेरा साथ छोड़ते चले जाए, क्योंकि कमजोर लोग आगे तक चल ही नहीं सकते। क्या नबी थे, नाम नहीं लिया कुरान ने, लेकिन नबी थे। क्या नबी किसी बड़े खानदान के किसी इंसान को सिपह सालार नहीं बना सकते थे, लेकिन तालूत को क्यों बनाया? हजरत तालूत को सिपह सालार बनाया ना, वो इसीलिए बनाया ही था कि वो लोग जो खानदानों की बुनियाद पर हक की राह में उठना चाहते हैं वो पहले ही छोड़ दे साथ, उनकी जरूरत ही नहीं है, वो नहीं चाहिए है। और वो एतराज कर भर के सब छोड़ दिए, नहीं आए जनाब तालूत के लश्कर में नहीं आए, क्योंकि इनको तो हम नहीं मानेंगे, ना इनके पास अस्तबल है, ना इनके पास बहुत बड़ा सा बंगला है, ना इनके पास बहुत ज्यादा तादाद में घोड़े और वो है, ना इनका कोई बहुत बड़ा सा खानदान है, तो इनको मैं कैसे अपना सिपह सालार मान लूं? ये तो एक गरीब से आदमी है, मामूली से आदमी है। उधर कुरान की आयत भी नाज़िल हुई, ज़ादहू बस्तन फिल इल्म वल जिस्म, इनके इनकी मैनेजमेंट की सलाहियत, इल्मी सलाहियत भी ज्यादा है और जिस्मानी सलाहियत भी ज्यादा है, दोनों ज्यादा है। और मैदान जंग में खानदान नहीं चाहिए होता है, इल्म और जिस्म चाहिए होता है। फिर और भी ज्यादा हुज्जत तमाम करने के लिए अल्लाह की तरफ से मौजज़ा नाज़िल हुआ, लेकिन फिर भी जिनको नहीं आना था वो नहीं आए। अब जाके कुरान के पूरा आप 1.5 सफ़ा पढ़िएगा, एक वाकया 1.5 सफ़े में। फिर जनाबे तालूत जो लश्कर लेके चले, बहुत प्यासा लश्कर, भूखा लश्कर, सफर करता हुआ लश्कर, उस जमाने में इतने घोड़े नहीं थे, इतने ऊंट नहीं थे, इतनी सवारियां नहीं थी, कुछ लोग सवार होकर चलते थे, बहुत सारे लोग पैदल चलते थे, और पैदल मामूली रफ्तार में नहीं चलते थे, तेज रफ्तार में चलना होता था, घोड़ों के साथ चलना होता था। तो तेज रफ्तार में चलते चलते बहुत लंबा सफर तय करने के बाद जब एक जगह पहुंचे कि सामने नहर बह रहा था, तो जनाब तालूत ने कहा कि पानी नहीं पीना, जिसने भी पानी पी लिया मन शरबा मिन हो फलैसा मिन्नी, जिसने भी पानी पी लिया वो हम में से नहीं है, उमर लमयतम हो, और जिसने नहीं पिया, जिसने कुछ नहीं किया, हाँ वो हम में से है, इल्ला मगर एक, हाँ एक चुल्लू पानी उठा के बिलवा ऐसे पी लो, प्यासा मारना तो नहीं चाह रहे हैं, ये तो नहीं लश्कर प्यास से मर जाए, आगे पता नहीं पानी मिलेगा नहीं मिले, बस एक चुल्लू उठा के पानी पी लो, उसके अलावा कुछ भी नहीं। फिर क्या हुआ? अल्लाह अकबर। मैं जब बचपन में इस आयत को पढ़ता था, यानी जब तर्जुमा पढ़ा था कभी बहुत पहले, तो मैं खुद बहुत ताज्जुब में था, मेरे दिल में एक सवाल था, ये कैसा हो रहा है भाई, जब ये प्यासे लोग हैं, इतना लंबा सफर तय करके आए हैं, तो इनको पानी पीने देना भाई,
ये प्यासे जाएंगे जंग कर रहे तो क्या जंग करेंगे, कम से कम पानी तो पिए हुए हो। लेकिन ये बचपन की फिक्र थी, ये बचकाना फिक्र थी कि पानी पी के कोई जंग जीतेगा। लेकिन जब बाद में तस्वीरों को पढ़ा और जब इसमें गौर किया तो नतीजा क्या निकला, कहा कि जनाबे तालूत एक कमांडर, एक सिपह सालार अपने पूरे लश्कर को, चूंकि टाइम नहीं था कि 6 महीने की ट्रेनिंग दे फौजी ट्रेनिंग, लेकिन एक ही अमल से पूरे लश्कर के कुव्वत इरादा को आजमा लिया कि इनका इरादा कितना मजबूत है। परसों गुफ्तगु थी जवानों के सामने या नोबेल स्कूल में, वहां पर इरादे में गुफ्तगु की गई थी, चूंकि उनको बहुत ज्यादा जरूरत है इंशाल्लाह बड़े इरादे करने की। अलबत्ता सिर्फ उन्हीं की जरूरत नहीं है, हम सबको जरूरत है, आप सबको जरूरत है, खासकर कौम के जिम्मेदार लोगों को जरूरत है कि बड़े इरादे करें, बड़े इरादे रखें, बड़ी सोच रखें। लिहाजा जनाब तालूत ने न कोई ट्रेनिंग दी, न उन्हें जंग करवाई, न पहाड़ों से कुदवाया, न रस्सियों पे चलवाया, न और बहुत सारी जो फौजी ट्रेनिंग होती थी, ये कुछ नहीं किया। फकत का पानी नहीं पीना है, बस एक चुल्लू पानी पी लो, चलो निकलो यहां से। क्यों? इसलिए कि यहीं पर समझ में आ जाए कि ये लोग प्यास को बर्दाश्त कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। क्योंकि जो लश्कर प्यास को बर्दाश्त नहीं करे वो तलवारों के जख्म को बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, वो जंग की गर्मी को बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, वो तीरों के वार को बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। लिहाजा प्यासे हम जंग करा सकते हैं या बाद के मरहले में जरूरत पड़ी तो पानी भी पिला सकते हैं, लेकिन इन्हें यहां पर समझ लिया जाए कि ये मजबूत लोग हैं या कमजोर लोग हैं। तो फशर अमीन हो इल्ला कलीला, सब लोग कूद पड़े नहर में, ये कैसे होगा, क्या इल्ला कलीला, थोड़े से लोगों को छोड़ के बाकी सब जो है नहर में नहाते हैं, गर्मी है, कपड़ा धुलते हैं, थोड़ा ठंडे होते हैं, पानी दिल भर के पीते हैं, कुछ पकाते भी खाते हैं, आगे जंग करनी है। वो जितने लोग नहर में कूदे ताकि सब लोग जाओ वापस, ये कैसी बात, इतने बड़े लश्कर जालूत के लश्कर के मुकाबले में जा रहे हो हमें छोड़ के, का अगर कमजोर लोग मैदान जंग में चले गए और उसमें से एक ने भी कमजोरी दिखाई तो सब पर बुरा असर पड़ेगा, सबकी हिम्मतें टूट जाएंगी। अगर एक ने भी कमजोरी मैदान जंग में दिखा दी तो सबकी हिम्मतें टूट जाएंगी। इसीलिए हुसैन इब्न अली भी मक्के से निकलकर कूफे के रास्ते को तय करते हुए 1800 किलोमीटर का सफर तय किया और इतनी सारी मंजिलों पे ठहरे और हर मंजिल पे अलग अलग अंदाज से कहते थे जिसको जाना है चला जाए, मैं मक्तल की तरफ जा रहा हूं। अभी निकले भी नहीं थे, कल सुबह निकलना था, 8 जिलहिज की सुबह में निकलना था, तो 8 जिलहिज की सुबह ही में इमाम ने सबको इकट्ठा करके फरमाया मन कान फीना बादल मुहजतहु व मुवत्तनन अला लिकाइल्लाह नफ्सहु फलयरहल माना इन्नी राहिलुन मुस्बहन इंशाअल्लाह। वो जो मेरे साथ जान देने के लिए तैयार है और जो अपने आप को अल्लाह से मुलाकात करने को तैयार कर चुका है आमादा, वो मेरे साथ चले क्योंकि मैं सुबह चलने निकलने वाला हूं, मैं सुबह निकलने वाला हूं। और ये जो हुसैन इब्ने अली का कारवान हरकत कर रहा है, ये फकत जिस्मानी हरकत नहीं है, ये तवज्जो रहे, ये फकत जिस्म की हरकत नहीं है। क्योंकि जिस्मानी अगर सिर्फ हरकत करनी होती तो कोई काबा छोड़ के कहीं और जाए, वो भी हज के दिन उसी लम्हे में एहराम खोल के, तवाफ को छोड़ के, सही सफा मरवा को छोड़ के, मिनाओ मुजदलिफा और अरफात के मैदान को छोड़ के कहीं और जाए, का जिस्मानी हरकत तो यहां से करने का दिल ही नहीं चाहता। लेकिन हुसैन इब्न अली एक ऐसी हरकत करने जा रहे हैं जो कयामत तक के लिए तहरीक बन जाए, और उसे तहरीक बनाए कौन, ये भी उसी कारवान में शामिल बीबियां हैं जिन्हें तहरीक बनाने वाली। मैं एक जुमला फिर से पहले वाला दोहरा दूं, यानी पढ़ा नहीं था, कह नहीं पाया था कि हम अगर सिर्फ जाहिरी निगाह से देखेंगे तो करबला तक तो हमने पेश कर दिया था, अगर सिर्फ जाहिरी निगाह से देखेंगे तो कूफा और शाम में भी हमें सिर्फ दर्द नजर आएगा,
ہمیں کوفہ و شام میں صرف بیویوں کی تکلیف نظر آئے گی، صرف دربار، زندان، بازار کی تکلیفیں نظر آئیں گی، لیکن یہ صحیح بھی ہے کیونکہ اس سے بڑا درد، اس سے بڑی تکلیف پوری تاریخ انسانیت میں کہیں ہو ہی نہیں سکتی۔ لیکن اگر باطنی نگاہ سے دیکھیں تو جناب زینب تو تحریک پیدا کرنے کے لیے لائی گئی تھی، یوں تو نہیں تھا کہ بے خبری میں آ گئی ہے، لائی گئی تھی۔ علی و فاطمہ کی بیٹی اللہ، آپ کو ایک جملہ یاد ہے، شاید آپ نے وہی محرم کے دنوں میں سنا ہوگا کہ جب پوچھنے والے نے پوچھا کہ آپ کیوں جا رہے ہیں، خطرہ ہے مدینہ ہی میں، کربلا کے واقعے کے تقریباً 5 مہینے سے زیادہ پہلے مدینہ ہی میں جب کسی نے پوچھا کہ آپ کیوں جا رہے ہیں ایسے سخت حالات میں، ان اللہ شایرانی قتیلہ، اللہ مجھے مقتول دیکھنا چاہتا ہے، اللہ مجھے قتل ہوتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے۔ تو اچھا، اللہ اگر آپ کو قتل ہوتا ہوا مقتول دیکھنا چاہتا ہے تو آپ جائیں، ان بیویوں کے لے کے کیوں جا رہے ہیں؟ یہ علی و فاطمہ کی بیٹیاں ہیں، یہ رسول اللہ کی نواسیاں ہیں۔ تو فرمایا ان اللہ شاء ان یراہن سبایا، اللہ انہیں اسیر دیکھنا چاہتا ہے۔ اب میں ایک جملہ سوال کروں ایک آپ کی خدمت میں، اللہ تو ایک معمولی خاتون کو بھی اسیر نہیں دیکھنا چاہتا، اللہ تو ایک غیر مسلمان خاتون کو بھی اسیر نہیں دیکھنا چاہتا، اگر اسیر ہو بھی گئی فوراً عزت دیتا ہے، گھر میں جگہ دے دیتا ہے، کسی مسلمان مومن کے گھر کا حصہ، فیملی ممبر بنا دیتا ہے، بنا دیتا ہے نا۔ جو دوسری قوم کے لوگ اسیر ہو کے آئے تھے، کافر تھے، مشرک تھے، یہودی تھے، مسیحی تھے، کہا ٹھیک ہے جنگ کرنے آئے تھے لیکن ہم تمہیں یہ عزت دیتے ہیں کہ آپ مومن گھر کی فیملی کے ممبر بن کے رہو، اسی طرح کھاؤ، اسی دسترخوان پہ رہو، اتنی عزت دیتا ہے۔ تو اللہ کو کسی عام خاتون کو، کسی اللہ کے دشمن کے گھرانے کی خاتون کو بھی اللہ اسیر نہیں دیکھنا چاہتا، زندان میں نہیں دیکھنا چاہتا۔ تو یہ تو رسول اللہ کی نواسیاں ہیں، یہ تو علی اور فاطمہ کی بیٹیاں، انہیں اسیر کیوں دیکھا جا سکتا ہے؟ انہیں اسیر اللہ صرف ہمارے ثواب کے لیے نہیں دیکھنا چاہتا۔ یہ بہت ہی اہم مسئلہ بیان کر رہا ہوں عزیزو، غور سے سنیں۔ اللہ ہمیں ثواب دینے کے لیے، ثواب دینے کے لیے اللہ کو کوئی بھی بہانہ چاہیے، پانی پلا دو، آپ کو ایک سیب ملا ہے جاتے راستے میں کسی کو دے دو، اللہ یوں ہی اتنا ثواب دے دے کسی کو پتہ نہ چلے، یہ اٹھا کے دے دو، ایک کھجور دے دو، ایک ٹھنڈا پانی پلا دو، ایک اچھی بات کہہ دو، ایک اچھی بات سے کسی کے دل کو خوش کر دو، تو اللہ کبھی کبھی اتنا ثواب دے دیتا ہے کہ انسان حساب ہی نہیں لگا پاتا۔ تو وہ اللہ جو اپنے بندوں کو ثواب دینے کے لیے بہانے ڈھونڈتا ہے، چھوٹے چھوٹے کام پہ ثواب دے رہا ہوتا ہے، وہ پروردگار ہمیں ثواب دینے کے لیے رسول اللہ کے نواسیوں کے لیے چاہے گا کہ وہ اسیر ہو کے جائیں؟ ہرگز نہیں عزیز، ہمیں ایسا ثواب چاہیے ہی نہیں کہ جس ثواب کے لیے ہم کو رسول اللہ کے بیٹیوں کو کوفہ و شام کے بازار میں دیکھنا پڑے۔ یا ہم نے یہ سوچ رکھا ہے کہ اللہ ثواب کے لیے سب کچھ کر رہا ہے؟ اللہ نہیں، ثواب کے لیے نہیں۔ میں یہیں پہ موضوع پہ آ گیا اور پھر آگے بڑھتا ہوں، اللہ ہمیں ثواب دینے کے لیے نہیں، ثواب تو اللہ بہت سارے بہانے سے ہمیں دے سکتا ہے، صرف نام حسین ابن علی کے دل کی گہرائیوں اور خلوص اور پاکیزگی سے لے لو تو اللہ اتنا ثواب دے دے کہ زندگی بھر کا حساب ہو جائے، ہے نا۔ ایک مرتبہ شرمندہ ہو جاؤ تو اللہ اتنا ثواب دے دے کہ حر بنا دے، اللہ تو ثواب کے۔ لیکن اتنے عظیم مقدس گھرانے کے مخدرات عصمت کو کوفہ و شام کے بازار میں اگر اللہ دیکھنا چاہتا ہے تو ثواب کے لیے نہیں، اس لیے تاکہ حسین ابن علی کے قیام کی تحریک قیامت تک باقی رہ جائے، تاکہ یہ تحریک بن جائے، تاکہ کربلا تحریک بن جائے۔ اب اس کے بعد کے جملے انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں عرض کریں گے، لیکن ابھی جلدی پہنچ واپس پلٹتے ہیں کہ تحریک یعنی حرکت میں لے آنا، حرکت میں لانے والے سب لوگ نہیں ہوتے، یہ نہیں ہو سکتا کہ جب پورا مجمع سب کو حرکت میں لائے گا، لیکن
जहां पर जितने जिम्मेदार लोग होते हैं कम से कम उनके ऊपर लाजिम होता है कि वो लोगों को हरकत में लाए, ऐसी हरकत की जो बुलंदी की तरफ मुसलसल, ये लाजिम होता है। अगर एक आलिम है जिसको मिंबर पे बिठाया जाता है तो तुम्हें इस बुलंदी पर इसलिए नहीं बिठाया गया है कि अपने आप को दूसरों से बड़ा समझने लगो, बल्कि इसलिए यहां बिठाया गया है ताकि दूसरों को भी बुलंद कर दो। अगर दूसरों को बुलंद नहीं कर सके तो तुम भी नीचे आ जाओगे, सिर्फ मिंबर से नीचे नहीं आओगे, फजीलतों से भी नीचे चले जाओ। वो लाजिम है, अगर दूसरों को नहीं बुलंद किया ये गलती है, बेचारा समझता है मैं तो बुलंद हो गया। बाद लोग कहते हैं कि नहीं, लोगों को नीचे वालों को नीचे ही रहने दो वरना फिर मेरा एहतराम नहीं करेंगे। ये एहतराम करेंगे, फकत तुम इतना काम करो कि तुम भी अपने आप को मुसलसल बुलंद करते जाओ और लोगों को बुलंद करते जाओ। ये क्या कि चंद मजलिसें तैयार करके वही पढ़ते रहो, तो वही पढ़ोगे तो जाहिर है फिर तो शोरगुल ही चाहिए, फिर तो बुलंदी बुलंद कौम नहीं चाहिए, बुलंद मजमा नहीं चाहिए, फिक्र करने वाले लोग नहीं चाहिए। यानी कोशिश करते हैं कि ऐसा किया जाए कि फिक्र करने वाले लोग चले जाएं यहां से। या आफतें, मैं थोड़ा बयान कर देता हूं, उसका नुकसान भी जाहरी तौर पर कुछ लोग करते हैं लेकिन उसकी परवाह किए बगैर अजीज हो, ये आफतें हैं, ये बड़ी आफतें हैं, ये हमारी कौम की आफतें हैं कि वो मिंबर जो सिर्फ अगर एक महीने सही तरीके से इस्तेमाल हो जाए, वो मिंबर जो फकत एक मुहर्रम में सही तरह इस्तेमाल हो जाए तो किसी कौम को जमीन से आसमान की बुलंदियों तक पहुंचा दे। हम तो हर साल इस्तेमाल करते हैं, पूरे साल भर इस्तेमाल करते हैं, लेकिन असल मसला ये है कि ये मिंबर रसूलुल्लाह का मिंबर नहीं रह गया। रसूलुल्लाह का मिंबर नहीं, ये तो छोड़े, हम अपने आप को धोखा नहीं दें, अगर खुद रसूलुल्लाह का मिंबर भी उठा के लाया जाए। अब वो मिंबर जो बनाया था मदीने में आने के चंद साल बाद, मिंबर की पूरी एक तारीख है, कभी एक बार का मौका हुआ था, किसी ने ये मौजू रखा था तो पूरी मजलिस वहां पर पड़ी थी, शायद होगी इंटरनेट पर कहीं मौजूद, पूरी तारीख मिंबर की, मिंबर के माना अभी नहीं है, कभी इंशाल्लाह थोड़ा बहुत अर्ज कर दिया जाएगा। तो वो मिंबर जो खुद जिस पर रसूलुल्लाह बैठते थे, या अभी वो मिंबर जो रसूलुल्लाह की जगह पे बना हुआ है, अगर वो मिंबर भी लाकर यहां पर अलीपुर में रख दिया जाए, लेकिन अगर उससे कौम बुलंद ना हो तो वो भी रसूलुल्लाह का मिंबर नहीं रह जाएगा, नहीं रह जाएगा, क्योंकि मिंबर के माने ही है बुलंद करने का वसीला। एक सलवात पढ़े आप जरा, नबरा यंबरो मिंबर, मिंबर के असल माना अरबी डिक्शनरी के लिहाज से, लुगत के लिहाज से मिंबर यानी बुलंद करने का वसीला, वसीला यानी अगर मिंबर बुलंद ना कर रहा हो तो वसीला ही नहीं रहा, जब वसीला नहीं रहा तो अपना माने ही खो दिया, जब अपना माने ही खो दिया तो मिंबर कहां रहा हो, लफ्ज तो रह गया लेकिन माना नहीं रह गया। अगर बगैर माने के लफ्ज कैसे होते हैं, वो दो दिन पहले आपके सामने अर्ज कर दिया कि वो कुरान का भी लफ्ज हो तो सियाह के सियाह ही रह जाएगा, वो कभी नूरानी नहीं बन पाएगा। नूरानी कब बनता है, जब अपना माना पा ले। तो मिंबर भी ऐसे ही है, अरबी में मेंबर भी कहते हैं, फारसी में हम लोग वहां कहते थे मंबर भी कहते थे, मिंबर भी कहते, दोनों के माना है। मंबर अगर कहा जाए तो मंबर अगर कहा जाए तो बुलंद करने की जगह, और मिंबर अगर कहा जाए तो बुलंद करने का वसीला जरिया। अब हमारी मुश्किल ये है कि लोग तो मुझे बुलंद करते हैं तो हम ये समझते हैं कि सिर्फ मेरे बुलंद होने के लिए है, नहीं ये सिर्फ आपके बुलंद होने के लिए नहीं है, ये सिर्फ मिंबर पर आने वाले इंसान के बुलंद होने के लिए नहीं है, ये पूरी कौम को बुलंद करने के लिए, पूरी कौम बुलंद हो, इल्मी लिहाज से बुलंद हो, फिक्री लिहाज से बुलंद हो, इतकादी लिहाज से कितनी पस्तियां आ गई आपको अंदाजा है। आज हमारे जवानों की तौहीद वो है जो आज से 25 साल पहले आप लोगों की तौहीद थी, जो हमारे बुजुर्ग हैं,
तौहीद खतरे में पड़ गई है और जुल्म के साथ वो कलमात जो तौहीद के लिए है वो आगे अहले बैत के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये मैं अभी लखनऊ में अर्ज कर चुका हूं, वहां पर ज्यादा खतरा तो यहां नहीं बयान कर रहा हूं, चूंकि यहां इंशाल्लाह शायद ना हो, लेकिन जब खतरा बढ़ता है तो हर जगह फैलता हुआ चला आता है, वो ऐसे फैलना शुरू कर देता है। अखलाकियात मुश्किल में है, तालीम का मसला है। कुछ लोग बड़े अच्छे स्कूलों में अपने बच्चों को पढ़ा लें, लेकिन जब पूरी कौम की तालीम की हालत देखें तो फैसला होगा ना कि कौम बुलंद हो रही है या पस्त हो रही है ना। अब आप किसी आलिम को यहां बुलाएं और यहां के बड़े बड़े स्कूल दिखा दें, लेकिन बास मोहल्ले ना दिखाएं कि जहां पर तालीमी पस्ती हालत बहुत पस्त है, तो इससे तो मसला नहीं हल होगा, है ना। और वो भी खुश होकर चला जाए कि मैंने तो बड़े अच्छे अच्छे स्कूल आप यहां देख लिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह, खुदा का शुक्र है कि कुछ लोगों ने हौसला किया, स्कूल अच्छे हैं, लेकिन लोगों की तालीमी हालत क्या है। तहरीक सिर्फ एक अमल के लिए नहीं होती, जिस चीज की कौम को जरूरत है वो सब तहरीक बन के सामने आती है। यानी जिंदा कौमें वो हैं जो अपनी तमाम जरूरतों को तहरीक बना देती है। आज दीन तहरीक पर है, आज रसूलुल्लाह की सीरत, ये बात मैं और जगहों में अर्ज कर चुका हूं कि जब हम दुनिया को मुतवज्जे नहीं कर पाए, हम खुद रसूलुल्लाह की तरफ मुतवज्जे नहीं कर पाए, कुरान की तरफ मुतवज्जे नहीं कर पाए, आज दुश्मन ने अपनी दुश्मनी की वजह से लोगों को कुरान की तरफ मुतवज्जे कर दिया, रसूलुल्लाह की तरफ मुतवज्जे कर दिया। तो जब मुतवज्जे हो गए हैं तो आओ हम रसूलुल्लाह की सीरत को तहरीक बनाकर पेश कर दें, ताकि उन्हें भी जिंदगी मिल जाए, ताकि उन्हें भी निजात मिल जाए। आए हम कुरानी तालीमात को उनकी जिंदगी का सामान बना के पेश कर दें, क्यों कुरान को सिर्फ हमें निजात नहीं देना चाहता, कुरान हुदन लिन्नास है, सबकी निजात के लिए आया हो। तो ये सब तहरीक चाहिए। तहरीक में मुश्किल होती है, समझ रहे हैं, तहरीक के लिए फिक्र करनी पड़ती है, तहरीक के लिए सोचना पड़ता है, तहरीक के लिए प्लानिंग करनी पड़ती है, तहरीक के लिए बात के मसाइल को देखना पड़ता है, तहरीक के लिए सारी कोशिश करनी पड़ती है, तहरीक में सारी कोशिश करके अपने परवरदिगार पे भरोसा करना पड़ता है कि जैसे हुसैन इब्न अली सलामुल्लाह अलैह 28 रजब से कोशिश करते करते, इंतहाए कोशिश करके सुबह आशूर आके कह रहे, परवरदिगारा मेरा भरोसा तो तू है, अंतर रजाई फी कुल शिद्दत, मुझे जो कोशिश करनी थी मैं कोशिश कर चुका, और अभी सुबह आशूर से लेकर जितनी कोशिश मुमकिन है वो असल आशूर तक कर लेंगे, और खुदा की कसम किसी भी सरजमीन पर एक दिन में इतनी कोशिश नहीं की गई जितनी करबला के मैदान में। कोशिश जितनी कोशिश नहीं की, इसीलिए शबे आशूर की जंग को टाल दिया। एक वजह यह भी थी कि शबे आशूर में शायद उनकी कोशिश सामने ना आने पाए, वो एक एक सिपाही, एक एक मुजाहिद, एक एक सहाबी, एक एक बनी हाशिम की कोशिश तो देख लो कि मकबल में जाता है तो खून के आखिरी कतरे तक भरपूर कोशिश करता है। कोशिश करना सिर्फ पैसा कमाना थोड़ी नहीं है भाई, कोशिश करना सिर्फ पैसा कमाना नहीं है, वो भी बहुत अच्छी कोशिश है, मुहतरम है, जिहाद है, मुबारक है, अच्छा है, लेकिन उसके साथ साथ और बड़ी भी कोशिशें हो सकती हैं। और ये तो हमने असल आशूर तक की कोशिश देखी, जरा उस कोशिश को भी तो देख लो कि पैरों में बेड़ियां हैं, हाथों में हथकड़ियां हैं, उस कोशिश को भी देख लो कि बीवियों के हाथ पसे गर्दन बंधे हुए हैं, लेकिन कोशिश में जर्रा बराबर कमी आई है। यानी तारीख का कोई भी इंसान उठ के ये कह सकता है आज 1400 सालों में, 1373-74 सालों के बाद भी, कि करबला में इससे बेहतर भी कुछ हो सकता था। हम हर जगह यह कह सकते हैं कि जंगे उहद में इससे बेहतर भी हो सकता था, जंगे खंदक में भी अमीरुल मोमिनीन की तरफ से तो भरपूर कोशिश थी, लेकिन दूसरों की तरफ से और अच्छा भी हो सकता था कि नहीं हो सकता था, हो सकता था। कुरान कह रहा है कि भाई इज़ ज़ागत अल-अबसार व
وبلغت القلوب الحناجر، آنکھیں پھٹی پڑ رہی تھیں، دل ان کے گردنوں تک آ کے اٹک رہے تھے خوف کی وجہ سے. اتنے ڈرے کیوں؟ 10,000 کا لشکر دیکھ کے اتنے ڈرے کیوں ہو؟ کیونکہ کوشش کی کمی تھی، ایمان کی کمی تھی. تو جنگ خندق میں بھی اس سے بہتر ہو سکتا تھا. وہ جو امیر المومنین نے کر دیا، اس سے بہتر کوئی بھی انسان نہیں کہہ سکتا کہ اس سے بہتر ہو سکتا تھا. جو کسی انسان میں جرأت نہیں کہے، اس لیے بھی نہیں کہہ سکتا کہ جو رسول اللہ کہہ رہے ہیں کہ ضربۃ علی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین، تو اس سے بہتر کیا ہوگا؟ جب رسول اللہ کہہ رہے ہیں کل ایمان کل کفر کے مقابل میں جا رہا ہے، اور کل ایمان کل کفر کے سر کو لیے چلا بھی آیا، تو اس سے بہتر کیا ہوگا؟ لیکن دوسروں کی طرف سے تو اور بہتر ہو سکتا تھا. جنگ خیبر میں اس سے کہیں بہتر ہو سکتا تھا. اگر بہتر ہوتا تو رسول اللہ کو تیسرے دن کہنا ہی نہیں پڑتا کہ بس بہت ہو گیا، اب میں کل اس کو علم دوں گا کہ جو واپس نہیں آئے گا. تو کچھ گڑبڑ تو ہوا تھا نا. تو اب ہر جگہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس سے بہتر ہو سکتا تھا، اس سے بہتر ہو سکتا تھا، اس سے بہتر ہو سکتا تھا. لیکن کوئی ہے جو آ کے کہے کہ کوفے کے بازار میں بھی اس سے بہتر ہو سکتا تھا؟ جناب زینب کی طرف سے، یعنی اس سے بہتر بھی کچھ سوچا جا سکتا ہے؟ 10 برس کی بیٹی امام حسین ابن علی کی دختر فاطمہ بنت الحسین جب کوفے کے بازار میں کھڑے ہو کے خطبہ دے رہی ہیں کہ الحمدللہ، تمام حمد ہے پروردگار کی، زمین کے ذرات اور آسمان کے ستاروں کے برابر. اس خطبے سے بہتر کچھ ہو سکتا ہے؟ جب بی بی ابن زیاد کے دربار میں بیٹھ کے گفتگو کر رہی ہیں، وہ رسوا کرنا چاہتا تھا تھوڑی دیر کے لیے، ہے نا؟ ابن زیاد رسوا کرنا چاہتا تھا چند لمحوں کے لیے، جناب زینب نے ذلیل کر دیا قیامت تک کے لیے. کیا اس سے بہتر ہو سکتا ہے؟ اس سے بہتر ہو سکتا ہے کیا؟ اس سے بہتر ہو سکتا ہے کہ کوفے سے بھی زیادہ بڑا خطبہ شام کے دربار میں جناب زینب دے رہی ہیں، اور یزید کو ابن زیاد سے بھی زیادہ ذلیل و رسوا کر رہی ہیں؟ اس سے بہتر ہو سکتا ہے؟ کیا اس سے بہتر ہو سکتا ہے کہ جامع مسجد میں ایک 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 زنجیروں میں، ہتھکڑیوں میں، بیڑیوں میں بدھا ہوا انسان کھڑے ہو کر اس طرح خطبہ دیتا ہے کہ پوری تاریخ کا رخ بدل جاتا ہے؟ تاریخ کا رخ، میں ایسے جذبات میں نہیں کہہ رہا ہوں، امام حسین سجاد کے خطبے نے تاریخ کا رخ بدل دیا. کیا اس سے بہتر ہو سکتا ہے؟ تو یہ تحریک اتنی عظیم اس لیے ہے کہ اس سے بہتر کچھ ہو ہی نہیں سکتا تھا جو اللہ نے دیا. تو کربلا والے، یعنی یہ کہ ہمیشہ بہتر کی فکر بھی رہے. اب یہ کربلا کا پیغام، کربلا کے جوان، کربلائی مومن، حسینی جوان، حسینی مومن، حسینی خواتین، حسینی بچے، یہ وہ ہوں کہ جو ہمیشہ بہتر کی فکر میں ہو، خطابت بہتر کی فکر میں ہو. اب ٹھیک ہے، آپ میری خطابت کو بالکل ریجیکٹ کر دیں، مسئلہ نہیں ہے، لیکن ہم نے یہ خطابت 26 سال پہلے ہم دوسری خطابت کرتے تھے. ابھی میرے گاؤں کے لوگ کہتے ہیں کہ مولانا وہ والی مجلس پڑھتے ہیں 27-28 سال پہلے پڑھا کرتے تھے. 2-3 دن بڑے مشکل حالات میں گزر کے یہ طے کرنا پڑا کہ نہیں، وہ خطابت بہتر نہیں ہو سکتی جو قوم کو صرف سلا دے، واہ واہ کرا کے، چند تھوڑی سی جھوٹی تعریفیں لے کے، اور تعریف کا بھکاری بن کے ہزاروں کلومیٹر کا سفر کرے، ہے نا؟ معاف کیجیے گا، اگر ہمارے ذاکرین کو کسی کو برا لگے تو مجھے معاف کر دیں. یہ ان کی کسی کو برا لگنے کے لیے نہیں کہہ رہے، یہ صرف اور صرف اس لیے کر رہے ہیں قوم کی حالت بہتر ہو جائے. جو قوم کو تو سب رسوا کرنے میں لگے ہوئے ہیں، اب تو سب کچھ ثابت ہو گیا ہے، اب تو سب نظروں کے سامنے آ گیا ہے کہ دشمن ہر طرف سے لگا ہے، اب ہم بھی پھر بھی اسی حالت میں لگے رہیں گے؟ وہی تفریح، وہی مزے، وہی شورگل، وہی بھیک. اگر بھیک ملنے میں تھوڑا کمی ہو جائے تو ناراض بھی ہو جائے کہ نہیں تعریف کم کر رہے ہو. تعریف کی بھیک، تعریف کی بھیک جو پیسے کی بھیک سے بھی زیادہ خطرناک ہوتی ہے، چونکہ پیسے والی بھیک جو ہے وہ آدمی لے کے چلا جاتا ہے، ایک آدمی کا نقصان ہوتا ہے، لیکن تعریف کی بھیک سے پوری قوم کا نقصان ہو جاتا ہے. اتنا
पर जो, तो इसके जरिए से कभी भी कोई तहरीक नहीं चल सकती, मुमकिन ही नहीं है। तहरीक किसने चलाई है? तहरीक रसूलुल्लाह ने चलाई थी। कायनात की सबसे अजीम तहरीक गार हिरा के तनाइयों से चली थी, और उसी तहरीक की हिफाजत के लिए जनाब ज़ैनब करबला से कूफे की तरफ जा रहे हैं। वो तहरीक थोड़ा कल के लिए इंशाल्लाह वक्त तमाम हो रहा है। तहरीक कभी भी आसानियों से नहीं होगी। जो आसानियां चाहते हैं वो तहरीक के लिए कोशिश ही नहीं। तहरीक के लिए मैं बार बार कह रहा हूं, यानी मूवमेंट, फिर एक मरतबा कह दूं, यानी कोई भी मूवमेंट, कोई भी मिशन आसानियों से आगे नहीं बढ़ सकता। जो आसानियां चाहते हैं, जो लज्जतें चाहते हैं, जो मजे चाहते हैं, दीन के नाम पे मजे चाहते हैं, जो अजा के नाम पे मजा चाहते हैं, अभी थोड़ा सा शायद आपको ये लफ्ज याद रखें कि हम अजा करते हैं मजे के लिए। कितने मजे, मजे कर नहीं, फजाइल अमीरुल मोमिनीन, फजाइल अमीरुल मोमिनीन सर नहीं सुन रहे अजीजो। फजाइल अमीरुल मोमिनीन अगर सुनना होता तो एक मतलब नहजुल बलागा भी सुनी जाती। फजाइल अमीरुल मोमिनीन अगर सुनना होता तो अमीरुल मोमिनीन की उस बंदगी का भी जिक्र होता कि जिस पर सिर्फ एक ही चीज है जिस पर अमीरुल मोमिनीन ने फख्र किया है कि कफा बी इज्जा नकून लक अब्दा व कफा बी फख्रा नकून ली रब्बा। अगर अमीरुल मोमिनीन के फजाइल की बात होती तो अमीरुल मोमिनीन ने नहजुल बलागा में सबसे ज्यादा जिस मौजू पे गुफ्तगू की है वो है तौहीद। अगर अमीरुल मोमिनीन के फजाइल की बात होती तो तौहीद के बाद सबसे ज्यादा जिस मौजू पे अमीरुल मोमिनीन ने नहजुल बलागा में गुफ्तगू की है वो है तकवा। यानी तकवा की बात नमाज जुमा में करो, है ना। और जो लोग नमाज जुमा में लेट आए या आए नहीं तो उनको फिर हमेशा के लिए महरूम कर दो। ये कौन सी तकसीम कर दी है? ये तकसीम किस इमाम से आई है कि जुमे में ऐसी बातें हों और मजलिस में ऐसी बातें हों? ये तकसीम कहां से आ गई? इस तकसीम की कौन सी दलील है? इमाम सादिक अलैहिस्सलाम अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद, जहां जहां जरूरत थी तो मस्जिद में भी फजाइल अमीरुल मोमिनीन बयान करते थे, और जरूरत थी तो जहां लोगों के दरमियान में भी आते थे मजलिस में तो वहां भी नमाज का जिक्र करते थे। ये तकसीम कहां कर दिया कि फजाइल वहां पर, नमाज वहां पर, तकवा वहां पर और खिताबत के जौहर यहां पर? ये तकसीम कहां से आ गई? ये कौन सी तकसीम है भाई? तो इन तकसीमात के जरिए से तहरीक नहीं होती। मासूमीन ने 250 साल जिंदगी गुजारी है रसूलुल्लाह के बाद लोगों के सामने, लेकिन उनकी जिंदगी का हर लम्हा तहरीक था, हर कोशिश तहरीक थी। ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूं, ये कुरान कह रहा है। कुरान कहता है कि मेरी एक ही नसीहत है कि अल्लाह की राह में कयाम करो। इन्नमा आएदुकुम बिवाहिदा अन तकूमू लिल्लाह मसना व फुरादा, अकेले हो तो भी अल्लाह की राह में कयाम करो। तो अल्लाह की राह में कयाम हम जैसे जाकिर और खतीब और आलिम करें या ना करें, लेकिन मासूम तो करेगा। अल्लाह की एक नसीहत को एक नबी और मासूम कभी नहीं भुला सकता। तो हर हालत में कयाम की हालत में था, हर लम्हे कयाम की हालत में था। उसका दर्स भी कयाम था, उसके सजदे भी कयाम थे, उसकी गुफ्तगू भी कयाम थी, उसका इबादत भी कयाम थी, उसकी रफ्तार भी कयाम थी, उसका जुल्म के मुकाबले में खड़े होना भी कयाम था, उसकी शहादत भी कयाम थी। शहादत भी कयाम के लिए थी, है ना। और हुसैन इब्न अली भी कयाम करके करबला तक आए। ये जानते थे कि जब इतनी बड़ी तहरीक शुरू करना है तो इसके लिए उतनी बड़ी कुर्बानी, जितनी बड़ी तहरीक उतनी बड़ी कुर्बानी, जितना बड़ा मकसद उतनी बड़ी कुर्बानी। और अगर इतना अजीम मकसद की कयामत तक की तमाम अच्छाइयों को बचाने के लिए हुसैन इब्न अली आए हैं, तो उसके लिए एक दिन में अली अकबर, अब्बास और मोहम्मद भाइयों की कुर्बानी, अजीजों की कुर्बानी। कल मैंने शाबे गरीमा का से पहले का एक मंजर बयान किया जिसके बारे में बेबियों ने सोचा नहीं था, लेकिन उसके बाद फिर शाबे गरीमा का मंजर क्या हुआ पता है? मैं जल्दी से थोड़ा सा मसायब पढ़ता हूं अजीजों। फिर शाबे फिर क्या हुआ?
फिर घोड़ों की पामाली, घोड़ों के टापों से लाश हुसैन इब्न अली की पामाली भी हो गई। अब तो बैठ जाओ, अब तो चले जाओ। लेकिन फिर क्या देखा कि हाथों में मशालें लेकर शाम हो रही थी, दिन तमाम हो रहा था, हाथों में मशालें जलाकर, तो मशालें जलाई जाती शाम में ताकि उजाला हो, लेकिन उजाले के लिए मशालें जलाई नहीं गई थी, बल्कि मशालों को जलाकर जो लोग घोड़े पे थे वो तेज रफ्तार घोड़ों को दौड़ाते हुए, और जो लोग पैदल थे वो यूं ही शोर और गुल और हंगामा करते हुए हुसैन इब्न अली के खैमों की तरफ बढ़ने लगे, यानी बीवियों के खैमों की तरफ। और इन खैमों की तरफ तो जब हुसैन इब्न अली की जिंदगी में लोग आ रहे हैं तो हुसैन का दिल लरस गया था। अभी तो कोई मर्द भी यहां पर नहीं है, एक बीमार है जो गश के आलम में पड़ा हुआ है। ये मशाले लेके कहां जा रहे हो? खैमों से करीब आए तो वो खैमे जो अतराफ में थे किनारे किनारे, उन खैमों को उन्होंने अपनी मशालों से एक एक करके जलाना शुरू किया। और जब किनारे किनारे के खैमों को जला चुके तो खैमों मशालों को उठा उठा कर बीच के खैमों में फेंकना शुरू किया, और एक साथ खैमों में शोले भड़कना शुरू हो गए। ये वो आलम था कि जब बीबियां एक खैमे से दूसरे खैमे में, जो खैमा ज्यादा जल जाता था तो कम जलते हुए खैमे में आखिरी आखिरी लम्हे तक बहरहाल खुद को छिपा के रखना चाहती थी और आखिरी लम्हे तक कोशिश करती रही। और खैमों का मंजर ये था कि असहाब के खैमे किनारे थे, बीच में हुसैन इब्न अली का खैमा, और वहीं पर मिला हुआ एक रवायत है शब आशूर की, उससे ये साबित होता है। और आप जाएंगे तो देखेंगे मुखैम में इमाम हुसैन के खैमे से मिला हुआ एक तरफ खैमा इमाम सैयद सज्जाद का था, दूसरी तरफ खैमा जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का था, और एक तीसरी तरफ एक खैमा था जो इमाम सैयद सज्जाद के खैमे से मिला हुआ था, वो जौन का खैमा था। रवायत भी है, वो रवायत अपनी बयान करते कि जौन साइकिल कर रहे थे अपनी तलवार को, इमाम सैयद सज्जाद अपने खैमे में थे, जनाब ज़ैनब भी इमाम सैयद सज्जाद के पास थी। तो वो तो शब आशूर का मंजर था, लेकिन शाम गरीबा में ये सारे खैमे जलते चले गए, और जलते जलते जैसे जैसे किनारे किनारे के खैमे जलते जा रहे थे, बीबियां सिमटती जा रही थी और खैमों से गुजरती जा रही, और आखिर में सैयद सज्जाद के खैमे में आई और आकर एक इमाम से इतना मुश्किल सवाल किया है जो दुनिया के किसी भी नबी और किसी इमाम से इतना मुश्किल पूरी जिंदगी में सवाल ना किया गया हो, और वो भी इमामत के इब्तदाई लम्हात में है। इमामत के इब्तदाई सात में सबसे मुश्किल सवाल क्या है? मेरे लाल, सारे खेमे जलते जा रहे हैं, अब हम क्या करें? खेमे में या खेमे के बाहर? इमाम ने आंखें खोली, इमामत की जिम्मेदारी अदा करनी थी, कहो कि अम्मा जान बचाए, खेमे से बाहर निकले। तो अब एक जिम्मेदार खातून, एक जिम्मेदार बहन सारी बीवियों की जिम्मेदारी संभाले हुए थी, जलते हुए खैमों में बच्चों की जिम्मेदारी। अब जिन बच्चों को संभाल सकती है चंद बीवियां, आपको पता है खुदा ना करे कि आपने कोई बड़ी आग लगते हुए देखी हो, किसी के घर में आग ना लगे, लेकिन हमने देखा है जब कहीं बहुत ज्यादा तेजी से आग जलने शुरू होती है तो सबसे पहले बच्चे, छोटे बच्चे घबराने लगते हैं, वो रोते भी है मुमकिन है, वो चीखने लगते हैं। फिर खवातीन का दिल नर्म होता है, अगर थोड़ी बहुत आग है तो बर्दाश्त कर लेती है, लेकिन अगर ज्यादा आग ज्यादा भड़कने लगे, पूरा घर जलने लगे, तो खवातीन भी रोना शुरू कर देती हैं, उनकी भी सदाएं बुलंद होती हैं। मर्द होते हैं जो आग के बुझाने की कोशिश करते हैं, लेकिन करबला के खैमों में एक मर्द है जो गश की हालत में पड़ा हुआ है, बाकी सब बीबियां हैं। तो बीबियां क्या करें? बीबियां जिम्मेदार हैं, वो सबको संभाल रही हैं, और सबको संभालने वाली जनाब ज़ैनब है, लेकिन इतने बच्चे हैं, इतनी बीबियां हैं, जलते हुए खैमे से कुछ बच्चे बाहर जा रहे थे, कुछ बच्चे किसी और तरफ जा रहे थे, किसी के दामन में आग लगी थी, कोई घोड़ों के टापों के नीचे आ रहा था, ये सब कुछ शामे गरीबा में हो रहा था। और जितने बच्चे थे, जितनी बीवियां थी, उनको संभाल के बीवी जनाब सैयद सज्जाद के खैमे में ले गई। और जब मसला तय हो गया कि खैमों से निकलना है, तो बीवी पहले खुद नहीं निकली, पहले सबको निकाला, और जब सबको निकाल चुकी तो खुद भी निकली, क्योंकि इस खैमे में भी शोले भड़कना शुरू हो रहे थे। और जब निकल चुकी तो एक मर्तबा पीछे मुड़ के देखा तो
سب تو آ چکے تھے لیکن خود سید سجاد خیمے سے باہر نہیں آ پائے تھے. جب نہیں معلوم رش کے عالم میں ہے, کیوں رش کے عالم میں یہ بھی نہیں معلوم, خیموں کے جلنے کی وجہ سے یہ اتنا مشکل مرحلہ طے کیا تھا اور اتنا مشکل مسئلہ بیان کیا تھا اور اپنی آنکھوں سے بیویوں کو خیمے سے نکلتے ہوئے دیکھا تھا. تو جناب زینب نے پیچھے مڑ کے دیکھا, دیکھا سید سجاد نہیں آ رہے ہیں. تو اب راوی حمید بن مسلم کہتا ہے کہ میں نے ایک بلند قد بیوی کو دیکھا کہ وہ ایک خیمے کی طرف بار بار بڑھ رہی ہے, لیکن شعلے بھڑک رہے تھے لہذا پیچھے ہٹ جا رہی ہے. پھر ہمت کر کے آگے بڑھتی ہے, پھر پیچھے ہٹ جاتی ہے. میں نے دور سے دیکھا, میں پریشان ہو گیا کہ اگر اس خیمے میں کیا ایسی چیز ہے جو اتنے جلتے ہوئے خیمے میں بیوی جانا چاہتی ہے. تو میں تیز رفتار آگے بڑھا اور آگے آواز دیا, بیوی کیا خیمے میں کوئی بہت زیادہ قیمتی چیز رہ گئی ہے, آپ کیوں خیمے میں جانا چاہتی ہیں؟ یہ جملہ سنتے ہی اس بیوی نے آواز دیا, شیخ انا لی فی ہاد الخیمۃ غلام لا یقدر علی الجلوس والنہوض, اس خیمے میں میرا لال میرا بھتیجا موجود ہے جو نہ بیٹھ سکتا ہے نہ کھڑا ہو سکتا ہے. یہ کہتے کہتے بی بی خیمے میں داخل ہو گئی اور آپ کی پرواہ کیے بغیر سید سجاد کو سنبھال کے خیمے سے لے کے نکل گئی. سلام ہو علی کی بیٹی پر, سلام ہو اس خاتون پر جس نے خیمے سے نکل کر کربلا کو تحریک بنا دیا. اِنَّا لِلَّهِ وَإِلَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ